दोस्तों नमस्कार। मेरी कहानी के चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की कहानी है द्रौपदी की इकलौती बेटी। द्रौपदी का नाम पंचकन्याओं में से एक है। पौराणिक कथाओं के अनुसार द्रौपदी की इकलौती पुत्री भी थी, जिसका जिक्र महाभारत ग्रंथ में मिलता है। यही कारण है कि कम ही लोग द्रौपदी की पुत्री के बारे में जानते हैं। चलिए आज इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं कि द्रौपदी की पुत्री का भगवान श्री कृष्ण से क्या संबंध था। द्रौपदी महाभारत ग्रंथ के मुख्य पात्रों में से एक रही है, जिसे मुख्य रूप से 5 पांडवों की पत्नी के रूप में देखा जाता है। सभी पांडवों का एक एक पुत्र भी था, ये शायद आपको पता नहीं, जो द्रौपदी से उत्पन्न हुए थे। लेकिन द्रौपदी की बेटी के बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं। चलिए जानते हैं कि द्रौपदी की पुत्री कौन है और किस प्रकार उसका संबंध भगवान श्री कृष्ण से है। कथाओं के अनुसार द्रौपदी की बेटी का नाम सुथनु था, जो द्रौपदी और धर्मराज युधिष्ठिर की पुत्री थी। हालांकि महाभारत ग्रंथ में द्रौपदी की पुत्री का उल्लेख नहीं मिलता, जिसका एक कारण यह भी माना जाता है कि द्रौपदी ने वेद व्यास से ये वचन लिया था कि वे उनकी पुत्री के बारे में किसी को नहीं बताएंगे। इसलिए उन्होंने महाभारत ग्रंथ में सुथनु का जिक्र नहीं किया। ऐसा भी माना जाता है द्रौपदी ने अपनी पुत्री को अपनी एक सखी के पास छिपाकर रखा था, ताकि कौरवों से उसकी रक्षा की जा सके। सुथनु का विवाह भगवान श्री कृष्ण और सत्यभामा के पुत्र भानु से हुआ था। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण सुथनु के ससुर लगते थे। इस प्रकार ये कहा जाता है कि सुथनु के विवाह के बाद द्रौपदी और भगवान श्री कृष्ण के बीच का रिश्ता बदल गया और वो एक दूसरे के समधी बन गए। द्रौपदी को हर पांडव से एक एक पुत्र की प्राप्ति हुई थी, जो इस प्रकार है। पहला पुत्र था द्रौपदी और युधिष्ठिर का, जिसका नाम था प्रतिविंध्य, और दूसरा पुत्र था द्रौपदी और भीम का पुत्र सुतसौम। तीसरा पुत्र था द्रौपदी का द्रौपदी और अर्जुन से श्रुतकीर्ति। चौथा पुत्र था द्रौपदी और नकुल का पुत्र शतानीक, और 5वां पुत्र था द्रौपदी का और सहदेव का श्रुतकर्मा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी? यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कल मैं फिर हाजिर होती हूँ एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।